सो फाइनली दोस्तों मैंने अपने गेम के अंदर निसान जीटीआर का चिट कोड नंबर ले लिया। तो आप देख ही पा रहे हो मैं अपने गेम के अंदर निसान जीटीआर को ड्राइव कर पा रहा हूँ। एंड इसके साथ गाइज मैंने अपने गेम के अंदर बिग वाले एयरप्लेन का डोर ओपन कर लिया एंड मैं इसको यहाँ पे ड्राइव कर पा रहा हूँ। तो चलिए गाइज मैं आपको बता देता हूँ आप अपने गेम के अंदर बिग वाले एयरप्लेन एंड इसके साथ निसान जीटीआर का चिट कोड नंबर कैसे ले सकते हो। तो गाइज जैसे आप वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करते हो एंड कमेंट बॉक्स में अपना नाम लिखते हो तो आपके गेम के अंदर निसान जीटीआर का अपडेट दे दिया जाएगा एंड आप भी अपने गेम के अंदर निसान जीटीआर को एंजॉय कर सकते हो। तो चलिए बाय बाय गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।